बहुत समय पहले की बात है। एक गांव में एक आदमी रहता था जिसका नाम रामू था। रामू बहुत मेहनती था और उसके पास एक गधा था जिसका नाम था गधे। गधे रोज रामू का सामान इधर उधर ढोता, लेकिन कभी शिकायत नहीं करता। रामू गधे से बहुत प्यार करता था। वह उसे अच्छे से खाना देता और हर शाम उसे सहलाता। दोनों के बीच एक अनोखी दोस्ती थी। लोग कहते थे रामू का सबसे अच्छा दोस्त उसका गधा है। एक दिन रामू जंगल से लकड़ियां ला रहा था। गधे की पीठ पर भारी बोझ था। रास्ते में एक नदी आई जिसमें थोड़ा पानी बह रहा था। रामू सोच में पड़ गया, क्या गधे पार कर पाएगा? गधे ने रामू की चिंता को भांप लिया और बोला गधों की भाषा में, रामू भैया मुझ पर भरोसा रखो। और वह धीरे धीरे पानी में उतरा।